गरीबी ने हमें डरना नहीं सिखाया, उसने हमें लड़ना सिखाया। जिसने भूख के साथ सपने देखे हैं वो कड़ी मेहनत का अर्थ जानता है। आज हाथ खाली हैं लेकिन इरादे मजबूत हैं। वक्त बदलेगा और हालात जवाब देंगे। मंजूर नहीं हमको हालातों से लड़ना, दिन रात पसीने से, दिन रात पसीने से हालात बदल देंगे।